Hello students, a warm welcome and I welcome you all to this particular session, which is based on English questions patterns and how to solve them, okay, for the CDS exams. मेरा नाम नवीन अय्यर है, आप सभी का स्वागत करता हूँ इस सेशन में. तो हम कुछ ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे जो CDS exams में ऑलरेडी आ चुके हैं, आने के चांसेस हैं, and what should be the approach on going about solving them. Now before I start, बता दूँ, if you're preparing for the CDS exams guys, we have actually launched a batch, okay, we have actually launched a batch on the 26th of December for people who are preparing for CDS 2023 exams. So you can enroll yourselves. अगर आपको लगता है कि आपका जो basics है वो उतना strong नहीं है, if you feel that your basics are not strong enough, I would recommend that you actually join this batch and take your preparations to the next level. You can use this code UDM10 to avail additional discount as well. Iske alawa, there are great offers for you in the new year 2023. Aapko flat 23% off milta hai on all Unacademy, CDS and AFCAT subscriptions. Again, you have to use this code to avail 23% discount. Okay? And you can see this is the fees. This is the current price, लेकिन discount के बाद ये fees हो जाता है, ये price हो जाता है. For 24 months, 12 months, 6 months, 3 months, plus course, say iconic, 24 months, 12 months, 6 months. Okay, the actual fees is this, but this much you will have to pay. So this is what you save, okay, for CDS and AFCAT subscriptions. The same goes with SSB subscriptions as well. SSB की तैयारी कर रहे हो, you can enroll yourselves. SSB के भी बैचेस आ रहे हैं, यू कैन यूज दिस कोड UDM10 टू अवेल एडिशनल डिस्काउंट फॉर दैट एज वेल. दीज आर द हाईलाइट्स ऑफ द बैच एंड दिस इज द करेंट प्राइस आफ्टर डिस्काउंट, दिस इज द प्राइस. बट इन ऑर्डर टू अवेल द डिस्काउंट यू हैव टू यूज दिस कोड UDM10. तो चलिए शुरू करते हैं, लेट्स मूव ऑन टू द क्वेश्चंस. सबसे पहले हम शुरू करते हैं idioms के क्वेश्चन से. It says in the following question, out of four alternatives, select the alternative which best expresses the meaning of the idiom or phrase. So question keh raha hai, out of the blue. Out of the blue ka matlab kya hota hai? Undoubtedly, unexpectedly, unbelievably or unconcerned. So out of the blue ka matlab hota hai koi cheez jo aap expect nahi kar rahe ho aur achanak se ho jaye. Jis cheez ki aap raah nahi dekh rahe ho aur achanak se ho jaye, that is out of the blue. So the correct answer is B, unexpectedly is out of the blue. Okay, we could not find anyone in the forest, but out of the blue an animal appeared. मतलब कोई भी नहीं था जंगल में, अचानक से हमने एक जानवर देखा. That is out of the blue. अगला, my two cents का मतलब, my money, my opinion, my decision or my explanation. Let me give you my two cents का मतलब, let me give you my opinion or my advice. Okay, that is my two cents. किसी को आप बोल रहे हो let me give you my two cents, it actually means your opinion. आप क्या सोच रहे हो किसी चीज के बारे में, वो आप अगले को बता रहे हो. That is my two cents. I don't buy it, किसी ने कोई कहानी सुनाई और I don't buy it मैं कहता हूँ, उसका मतलब क्या है? I don't believe it, I have no money, I summarize it, I don't need it. So, किसी ने कोई कहानी सुनाई और मुझे लगता है कि यार वो तो ऐसे ही फेंक रहा है, तो मैं क्या बोलूंगा? आई डोंट बाई इट, विच मीन्स आई डोंट बिलीव इट. मुझे भरोसा या विश्वास नहीं है कोई किसी बात पे, तो मैं ऐसे बोल सकता हूं आई डोंट बाई इट. अगला सवाल है, यू स्नूज यू लूज. ए कह रहा है डोंट टेक इट लाइटली, डोंट बी ओवर एंथुजियास्टिक, डोंट हेजिटेट टू डू इट और डोंट बी पेसिमिस्टिक. You snooze, you lose. इसका मतलब सावधानी हटी दुर्घटना घटी. सुना होगा ये कहावत, कई बार हाईवेज में लिखा रहता है. You snooze, you lose. सावधानी हटी दुर्घटना घटी, which means don't take it lightly. बिल्कुल भी अपना अटेंशन आप इधर उधर भटका नहीं सकते. Okay, focus, pay attention. That is you snooze, you lose, which means don't take it lightly. अगला, a hot potato. A dish to relish when it is hot, a very important person in a gathering, an issue which is disputed and catching the attention of people, a way of thinking that someone is what someone is thinking. So a hot potato का मतलब होता है ऐसा कोई मुद्दा जिसके बारे में सभी लोग बात कर रहे हो,
which means an issue which is disputed and catching the attention of people. Controversy या इस प्रकार की कोई चीज या कोई मुद्दा जो कई सारे लोग जिसके बारे में बात कर रहे हो. That is actually a hot potato. Okay, that is actually a hot potato, a hot topic which everyone is talking about. अब चलते हैं कुछ error spotting वाले questions देखते हैं. You have to identify which part of the sentence has an error. Now, sentence को ध्यान से पढ़ते हैं. I am tired of my boys, said the mother. Both of them keep quarreling all the time. Right now also they are quarreling with one another. Okay? Now, एक चीज समझिएगा, difference between each other and difference between one another. Basic फर्क क्या है? Each other is used for two entities. दो चीजों के लिए, दो व्यक्ति, वस्तु, कुछ भी हो, उसके लिए each other. One another use किया जाता है for more than two entities. दो से ज्यादा हो तो one another, दो हो तो both. याद रखना. Sorry, each other. और यहां पे क्या लिखा हुआ है? Both लिखा हुआ है, which means यहां पे दो की ही बात हो रही है. तो हम यहां one another नहीं, हम लिखेंगे each other. So error कौन से पार्ट में? Error is in part C. Error is in part C. Right now also they are quarreling with each other. अगला सवाल. Shirley wants to know whether you are going to Delhi today night. कौन से पार्ट में error है? It's pretty simple. जब आप flow में पढ़ते हो इस sentence को, आपको समझ में आता है कि today अगर आप लिख दिया तो night कैसे लिखोगे? तो simply say tonight. टुडे मतलब आज का दिन, आज की रात को हमेशा टुनाइट ही कहा जाता है. तो यस, एरर इज इन पार्ट सी. जिसने भी गेस किया बिल्कुल सही किया, वेल डन पीपल. अगला सवाल. द विजिटर्स टू द जू आर रिक्वेस्टेड इन द इंटरेस्ट ऑफ ऑल कंसर्न नॉट टू कैरी स्टिक्स, स्टोन्स और फूड इनसाइड एंड नॉट टू टीज एनिमल्स. नाउ आप सभी को पता होगा कि अपोस्ट्रफी एस कब यूज करते हैं. When do you use an apostrophe s with a noun? Noun plus apostrophe s. कभी भी आप use करते हो तो ये क्या दिखाने लगता है? Ownership और possession. क्या दिखाने लगता है? Ownership या possession. का, के, की, वो noun में लगाएंगे. तो यहां पे अगर आप apostrophe s लिख देते हो, the visitors, मतलब जगह visitor का's, visitor का क्या, तो यहां पे अपोस्ट्रोफी एस की जरूरत नहीं है. यू सिंपली से द विजिटर्स टू द जू. आपको बस प्लूरल फॉर्म लिखना है विजिटर्स का. विजिटर्स का प्लूरल फॉर्म लिखना है, दैट्स ऑल. सो कौन से पार्ट में एरर था? एरर वाज इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस. एरर वाज इन द फर्स्ट पार्ट ऑफ द सेंटेंस. क्लियर? तो चलते हैं अगले सेंटेंस के, अगले क्वेश्चन की तरफ. ओके, ये रहा अगला क्वेश्चन आपके सामने. द लेजेंडरी हीरो लेड डाउन हिज प्रेशियस लाइफ फॉर आवर कंट्री. कौन से पार्ट में एरर है? द लेजेंडरी हीरो लेड डाउन हिज प्रेशियस लाइफ फॉर आवर कंट्री. आवर कंट्री, लेजेंडरी हीरो की मैं बात कर रहा हूं. लेड डाउन हिज प्रेशियस लाइफ फॉर हिज कंट्री लिखोगे. प्रोनाउन हमेशा उसी हिसाब से लिखा जाना चाहिए जो सब्जेक्ट में है. Legendary hero laid down his precious life for his country. For his country, not our country. Clear? तो pronoun का error था इस वाले question में. आगे बढ़ते हैं. Our gardener, which is very lazy, says that there will be no apples this year. Now, generally, which आप as a relative pronoun use करते हो, तो generally वो non-living things के लिए use किया जाता है. पीपल की हम जब भी बात करें या persons की बात करें, यू ऑलवेज पुट अ हु और whom. तो यहां पे आप लिखोगे आर गार्डनर हु इज वेरी लेजी, जो कि बहुत आलसी है. आर गार्डनर हु इज वेरी लेजी, जो कि बहुत आलसी है, सेड दैट देयर विल बी नो एप्पल्स दिस ईयर. ओके, दैट शुड बी द आंसर. प्रीटी क्लियर एवरीवन? चलिए, बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं. अब कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन देखते हैं. इट सेज इन द फॉलोइंग क्वेश्चन अ सेंटेंस इज गिवन विद अ ब्लैंक टू बी फिल्ड विद एन अप्रोप्रिएट वर्ड. सेलेक्ट द करेक्ट ऑल्टरनेटिव. ओके, सेलेक्ट द करेक्ट ऑल्टरनेटिव आउट ऑफ द फोर इंडिकेटेड बाय सेलेक्टिंग द अप्रोप्रिएट ऑप्शन.
कह रहा है संध्या डैश मी फ्रॉम द टॉप ऑफ द हाउस, संध्या डैश मी फ्रॉम द टॉप ऑफ द हाउस, शाउटेड टू, शाउटेड एट, शाउटेड ऑन और शाउटेड। तो आप लिखोगे शाउटेड एट मी, संध्या शाउटेड एट मी फ्रॉम द टॉप ऑफ द हाउस, घर के ऊपर से उसने मेरे मुझे बुलाया, तो शाउटेड एट मी। ओके, शाउट एट तब भी लिखा जाता है व्हेन यू आर एंग्री विद समवन, किसी से गुस्सा हो, ही शाउटेड एट मी, तब भी चलेगा। शाउटेड टू समवन, अगेन इट डजंट मेक सेंस, शाउटेड के साथ हमेशा एट का ही प्रयोग करते हैं। अगला सवाल है, रवि हैज द हैबिट ऑफ डैश अ हेडेक, कंप्लेनिंग, कंप्लेन, कंप्लेनिंग टू, कंप्लेनिंग ऑफ। ओके, तो कंप्लेनिंग के साथ हमेशा आप ऑफ का प्रयोग करोगे, याद रखना, कंप्लेन ऑफ समथिंग, कोई नॉन लिविंग थिंग हो तो कंप्लेन ऑफ। वही कंप्लेन के साथ अगेंस्ट लिखा जाएगा जब आप किसी व्यक्ति के खिलाफ शिकायत कर रहे हो, तो कंप्लेन ऑफ समथिंग, कंप्लेन ऑफ फीवर, कंप्लेन ऑफ हेडेक, बट कंप्लेन अगेंस्ट अ पर्सन, कंप्लेन अगेंस्ट हिज फ्रेंड, हिज कॉलीग, वहां पे कंप्लेन अगेंस्ट होता है। अगला सवाल, आई ऑलवेज वॉन्ट टू गो अलोन फॉर अ राइड बट माई मदर डैश गोइंग विद माई ब्रदर, इंसिस्ट, इंसिस्ट ऑन, इंसिस्ट इन, इंसिस्टेड। तो याद रखना है, इंसिस्ट जब भी शब्द आता है इसके साथ हमेशा आप ऑन का प्रयोग करते हो और उसके बाद हमेशा जेरेंड आता है। इंसिस्ट ऑन डूइंग समथिंग, आई इंसिस्ट ऑन गोइंग टू, आई इंसिस्ट, आई इंसिस्टेड ऑन स्टेइंग एट होम, इंसिस्टेड ऑन स्टेइंग। सो यहां पे करेक्ट आंसर होना चाहिए बी, आई ऑलवेज वॉन्ट टू गो अलोन फॉर अ राइड बट माई मदर इंसिस्ट ऑन गोइंग विद माई ब्रदर, इंसिस्ट ऑन इज करेक्ट, प्रीटी सिंपल। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, द न्यू स्टूडेंट फाउंड इट डिफिकल्ट टू डैश विद हिज क्लासमेट्स, गेट अलोंग, गेट अमंग, गेट वेल, गेट अप। सो करेक्ट आंसर होना चाहिए गेट अलोंग, गेट अलोंग का मतलब होता है अडेप्ट करना, एडजस्ट करना, दैट इज गेट अलोंग। गेट अमंग करके तो कुछ होता नहीं है, गेट वेल का मतलब तबीयत ठीक होना, गेट अप का मतलब जागना, नींद से जागना, दैट इज गेट अप। ओके, द विजिटिंग डिप्लोमैट डैश द प्राइम मिनिस्टर, कॉल्ड इन, कॉल्ड एट, कॉल्ड ऑन, कॉल्ड अप ऑन। ना, करेक्ट आंसर एक्चुअली में होना चाहिए सी, विच इज कॉल्ड ऑन, द विजिटिंग डिप्लोमैट कॉल्ड ऑन द प्राइम मिनिस्टर। कॉल्ड ऑन का बेसिकली मतलब होता है पे अ विजिट, किसी से जाके मुलाकात करना, दैट इज कॉल्ड ऑन। ओके, किसी से जाके मुलाकात करना, दैट इज कॉल्ड ऑन। ओके, सो पे अ विजिट, द विजिटिंग डिप्लोमैट पेड अ विजिट टू द प्राइम मिनिस्टर। अगला सवाल, डैश सिंसियर ही वुड हैव गॉट द प्राइज, Had he been, has he been, would he have been, or he is? तो आप सभी को पता होगा, कभी भी if plus subject plus had plus V3, if I had known, को ऐसे भी लिख सकते हो had subject V3, if I had known is same as saying had I known, similarly यहां पे होना चाहिए इफ ही हैड बीन सिंसियर ही वुड हैव गॉट, कंडीशनल, थर्ड कंडीशनल जिसे कहते हैं, कौन सा है, थर्ड कंडीशनल। तो थर्ड कंडीशनल में ऐसे आता है इफ सब्जेक्ट हैड V3, जैसे इफ ही हैड बीन सिंसियर, इसी चीज को ऐसे भी लिख सकते हो हैड ही बीन सिंसियर, हैड ही बीन सिंसियर ही वुड हैव गॉट द प्राइस। सो यस, ए इज द करेक्ट आंसर टू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। ओके, क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ये रहा। ओके, सेज 10 years डैश फॉर मी टू लिव इन अ फॉरेन कंट्री, आर अ लॉन्ग टाइम, इज अ लॉन्ग टाइम, और हैज अ लॉन्ग टाइम, और ऑफ टाइम। तो ऑब्वियसली 10 साल को मैं एक टाइम में क्लासिफाई कर रहा हूं, तो मैं बोलूंगा 10 years इज अ लॉन्ग टाइम, क्योंकि अ लॉन्ग टाइम इज सिंगुलर, तो और 10 years को मैं अ लॉन्ग टाइम के अंदर बांध रहा हूं, तो आई से 10 years इज अ लॉन्ग टाइम फॉर मी टू लिव इन अ फॉरेन कंट्री, 10 years is a long time for me to live in a foreign country is correct. Agla sawal, if I dash you, I dash love to accept the offer. Was will, was would, or were will. 4 options. Kya hona chahiye batao?
अनरियल सिचुएशंस और विशेस हमेशा आप लिखोगे वर। इफ आई वर यू आई वुड लव टू एक्सेप्ट द ऑफर। अनरियल सिचुएशंस या विशेस याद रखना, वेन एवर यू टॉक अबाउट अनरियल सिचुएशंस और विशेस, ऐसे केसेस में हमेशा आप वर ही लगाओगे और आगे आपका वुड आएगा। इफ आई वर यू आई वुड लव टू एक्सेप्ट द ऑफर, जो मर्जी सब्जेक्ट हो डजंट मैटर, हमेशा वर। अगला सवाल, माई सिस्टर आस्क्ड मी डैश विलिंग टू गो अब्रॉड फॉर माई स्टडीज, इफ आई वर, इफ आई कुड बी, वेदर आई शुड बी, वेदर आई विल। माई सिस्टर आस्क्ड मी डैश विलिंग टू गो अब्रॉड फॉर माई स्टडीज, क्या होना चाहिए? इफ आई वर विलिंग, if I could be willing, whether I should be willing, okay, तो actually मैं guys यहाँ पे ए ही करिएगा but यहाँ पे was करो, that is better. My sister asked me if I was willing to go to abroad, क्योंकि ये unreal situation नहीं है, वो सीधा सीधा मेरे से question पूछ रही है, क्या तुम जाना चाहते हो कि नहीं? तो मैं, मेरे हिसाब से होना चाहिए ए but were नहीं आएगा, यहाँ पे was आना चाहिए, okay, that was a typing error it seems. आगे बढ़ते हैं, न्यू मप। अच्छा, अब क्या करना है, जो भी आपका अंडरलाइंड वर्ड है उसको आपको ऑपोजिट बताना है, यू हैव टू गिव मी दी एंटोनिम। ओके, अ न्यू पपी टर्नड आउट टू बी मोर रैम्बंक्शियस देन वी बार्गेन्ड फॉर, इसका एंटोनिम क्या होगा? रिस्ट्रेंड, कैलस, बॉयस्ट्रस और डिफाइल। नाउ रैम्बंक्शियस का मतलब होता है बहुत ज्यादा वायलेंट, जंगली टाइप का, बहुत शरारती, मिसयूज, अनकंट्रोलेबल। तो एंटोनिम अगर आप देखोगे, द एंटोनिम शुड बी रिस्ट्रेंड विच इज कंट्रोलेबल, जिसे अपने कंट्रोल में, नियंत्रण में रखा जा सके, तो ए शुड बी द एंटोनिम। कैलस का मतलब होता है नॉट बीइंग लीस्ट बॉदर्ड, जिसको फर्क नहीं पड़ता, one who is kind of insensitive is callous. Boisterous का मतलब भी होता है very violent. Okay, boisterous का मतलब होता है very violent. That is boisterous. Okay, एक तरह से ऐसे समझो कि ये जो rambunctious है ना, rambunctious का synonym हो जाएगा boisterous, uncontrollable, violent. और defile जो शब्द है, चौथा option, defile का मतलब होता है to spoil, किसी की शुद्धता को खराब कर देना, स्पॉइल द प्योरिटी ऑफ समथिंग, दैट इज डिफाइ। ओके, अगला सवाल, दिस इज एविडेंटली अ पैराफ्रेज ऑफ पॉपुलर स्टोरी विच सॉट टू सप्लाई प्लॉजिबल रीजंस फॉर एर्मेनेरिक्स एंड। पैराफ्रेज का आपको बताना है ऑपोजिट इन मीनिंग, हजार्डस, इंपेरियस, लैकॉनिक और एम्बिग्यूस। पैराफ्रेज का मतलब होता है समरी, समरी ऑफ अ पॉपुलर स्टोरी। तो अगर आप हजार्डस बोलोगे, हजार्डस का मतलब होता है डेंजरस, हानिकारक, हार्मफुल बोल सकते हो। ओके, दैट इज हजार्डस। लैकॉनिक इसी का आपका सिनोनिम हो जाएगा। एम्बिग्वस का मतलब होता है डाउटफुल, ambiguous का मतलब होता है doubtful, okay, and imperious का मतलब होता है घमंडी या अहंकारी, okay, घमंडी या अहंकारी, haughty जिसे कहते हैं, okay, so अगर आप antonym इसका देखोगे, okay, गाइज इसमें अगर एंटोनिम देखो तो स्पेसिफिकली एंटोनिम करके तो कुछ है नहीं, कोई भी वर्ड मैच नहीं कर रहा। पैराफ्रेज का एंटोनिम होगा समथिंग विच इज इन डिटेल, एक्चुअली में देखोगे तो डिटेल्ड शुड बी एंटोनिम। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे ऑपोजिट नहीं, आपको सिनोनिम ही बताना था, क्योंकि एक ही सिनोनिम है, बाकी के मीनिंग्स दूर दूर तक मैच भी नहीं कर रहे, नहीं एंटोनिम हो सकते। एम्बिगुअस का मतलब होता है डाउटफुल, that is ambiguous, so C should actually be the synonym not the antonym, okay, synonym hoga antonym nahi, okay,
अब देखते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच पे क्वेश्चंस. इट सेज गिवन बिलो, गिवन बिलो आर फ्यू सेंटेंसेस, आइडेंटिफाई द पार्ट्स ऑफ स्पीच. ओके, आइडेंटिफाई द पार्ट्स ऑफ स्पीच ऑफ दिस अंडरलाइंग वर्ड. चूज द रिस्पॉन्स ए बी सी और डी विच इज द मोस्ट अप्रोप्रिएट एक्सप्रेशन. क्वेश्चन क्या कह रहा है? पीपल ओनली एक्यूमुलेट द कॉम्पिटेंसीज बाय द कंटिन्यूअस असेसमेंट ऑफ स्किल्स दे डू इन द डे टू डे जॉब. तो यहाँ पे आपको बताना है कि स्किल्स जो है ये कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, नाउन, एडजेक्टिव, वर्ब और एडवर्ब. तो स्किल्स क्योंकि प्लूरल में लिखा हुआ है तो ऑब्वियसली इट विल बी अ नाउन. स्किल्स क्या होगा? नाउन होगा. सो यस, ए इज द करेक्ट आंसर टू दिस क्वेश्चन. अगला सवाल, नो वन वॉज मोर जेलस देन नील इन सपोर्टिंग द प्रपोजल. जेलस क्या है? एडवर्ब, एडजेक्टिव, वर्ब और नाउन. तो याद रखना ओ यू एस से खत्म होने वाले ज्यादातर शब्द होते हैं एडजेक्टिव. तो जेलस इज एक्चुअली एन एडजेक्टिव. नो वन वॉज मोर जेलस देन नील इन सपोर्टिंग द प्रपोजल. सो जेलस इज एक्चुअली द एडजेक्टिव. जेलस इज एक्चुअली द एडजेक्टिव, याद रखना. ओके, सो यहां पे ओ यू एस वाले एडजेक्टिव होते हैं तो दिस इज एक्चुअली एन एडजेक्टिव. नाउ द लेटेस्ट केस इन्वॉल्व्स द पब्लिशर्स विथड्रॉइंग अ चिल्ड्रंस बुक आफ्टर रिसीविंग सीरियस थ्रेट्स. सो व्हाट इज आफ्टर हियर? एडवर्ब, प्रोनाउन, एडजेक्टिव और प्रेपोजिशन. यहां पे आफ्टर इज एक्चुअली अ प्रेपोजिशन, याद रखना. आफ्टर हालांकि कंजंक्शन के तरह भी काम कर सकता है बट यहां पे आफ्टर एक्चुअली इज एक्टिंग लाइक अ प्रेपोजिशन. नेक्स्ट, ही वॉज अ मैन केपेबल ऑफ मैग्नानिमस जेस्टर्स. मैग्नानिमस का आपको बताना है सिनोनिम क्या है, सॉरी पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है. अगेन ओ यू एस से खत्म हो रहा है. एडवर्ब, वर्ब, प्रोनाउन और एडजेक्टिव. द करेक्ट आंसर इज डी, एडजेक्टिव, क्योंकि ये जेस्टर्स के बारे में बता रहा है तो मैग्नानिमस आपका बन जाएगा एडजेक्टिव. प्रीटी सिंपल. अगला, द यूनिवर्सिटी इज ऑन द लेफ्ट बैंक ऑफ द रिवर. आपको बताना है यहाँ पे लेफ्ट क्या है. अगेन ये बैंक के बारे में बता रहा है, गौर करो. तो लेफ्ट क्या होना चाहिए? बी, एडजेक्टिव इज एब्सोल्युटली राइट. लेफ्ट इज एन एडजेक्टिव हियर. सिंपल. सो दीज वर द क्वेश्चंस ऑफ द डे गाइस. थोड़ा सा पैटर्न मैं बताया, सीडीएस में इस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे. ये सीरीज लगातार चलते रहेगा एग्जाम तक. मैं क्वेश्चन पैटर्न्स लाते रहूंगा और डिस्कस भी हम करेंगे उनके कॉन्सेप्ट्स. नाउ बता दूं, इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर सीडीएस 2023 एग्जाम्स, हमने एक बैच ऑलरेडी लॉन्च कर दिया है 26 दिसंबर को. ओके, इट्स प्रीटी न्यू बैच. UDM 10 कोड आप यूज कर सकते हो इस बैच को लेने के लिए. एडिशनल डिस्काउंट आपको मिल जाएगा. कोर्स फी इज जस्ट 2249, नॉट मच. इसमें सारे सब्जेक्ट्स आपको मिल रहे हैं फ्रॉम ऑलमोस्ट टॉप फैकल्टीज इन देयर रेस्पेक्टिव फील्ड्स. एंड यू कैन स्कैन दिस QR कोड टू ज्वाइन द टेलीग्राम लिंक. नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी टेलीग्राम का लिंक होगा. फॉलो मी ऑन दी ऐप. ऐप पे भी मैं रेगुलर सेशंस, फ्री सेशंस, प्रैक्टिस सेशंस लेके आता रहता हूँ. अगर आपके लगते हैं बेसिक स्ट्रांग नहीं है तो CDS बैच में एनरोल करो. सो सब्सक्राइब टू द चैनल इफ यू हैवन सब्सक्राइब टू इट येट. सेशन पसंद आया हो तो हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो क्लिक ऑन द बेल आइकन फॉर नोटिफिकेशन अबाउट सच सेशंस इन द फ्यूचर. ऐसे सेशंस और भी करने के लिए नोटिफिकेशन बटन बेल आइकन पे भी क्लिक करिएगा. सो दैट वॉज इट इन दिस सेशन. विल सी यू इन द नेक्स्ट वन. गुड बाय, स्टे सेफ, टेक केयर. विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी न्यू ईयर. बाय बाय.